أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس قراءات کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد مسعودی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں آج کا سبق. گزشتہ سبق میں ہم وقف اور سکتہ کا بیان اس کو ہم نے شروع کیا تھا, اور اس میں ہم نے وقف کا لغوی معنی اور اس کی اصطلاحی تعریف یہ ہم نے بیان کی تھی. اصطلاحی تعریف اور یعنی وقف کہاں پر, وقف دو باتیں ہوتی ہیں وقف میں, کہاں پر وقف کرنا ہے اور کیسے وقف کرنا ہے, کہاں پر ٹھہرنا ہے اور کیسے ٹھہرنا ہے. گاڑی کی ڈرائیونگ میں بھی بندے کو یہی دو چیزیں سیکھنا ہوتی ہیں. اس کو ایک تو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہم نے گاڑی کس طرح ٹھہرانی ہے اور کہاں پر ہم نے سٹاپ کرنا ہے. بالکل بلا تمثیل یہی کیفیت یہاں پر ہے. تو ابھی ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے کیسے ٹھہرنا ہے, وقف کیسے کرنا ہے. میں نے گزشتہ سبق میں آپ کو یہ عرض کیا تھا کہ عربی میں وقف کہتے ہیں, اردو میں ٹھہرنا کہتے ہیں, عربی میں وقف اور انگلش میں سٹاپ. تو جہاں پہ ٹھہرا جائے اس کو موقوف, یعنی اس حرف کو موقوف لا کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو راجہ صاحب ذرا پڑھیے ذرا وقف اور سکتہ کا بیان. بسم اللہ. وقف اور سکتہ کا بیان. وقف لغوی معنی ٹھہرنا. اصطلاحی تعریف کلمہ اخیر غیر موصول پر سانس اور آواز کا توڑنا, متحرک کو ساکن, دو زبر کو الف اور گولتا کو ساکن ہا سے بدل دینا. اچھا جی حافظ عمر صاحب ایک بات میں نے اور کہی تھی, وہ کیا بات کہی تھی آپ کے ذہن شریف میں ہے وہ؟ جی کر سب, وقف میں لفظ اسی طرح پڑھا جاتا ہے جس طرح لکھا ہوا ہوتا ہے. ہاں بس یہ سب سے بڑی بات یہی ہے. جو بندہ اس کو سمجھ لے نا, جو اس کو سمجھ لے کہ وقف جب کیا جاتا ہے تو لکھا ہوا ہے پھر وہ پڑھا نہیں جاتا. وصل میں تو کئی لکھے ہوئے نہیں پڑھے جاتے, اور کئی ایسے ہوتے ہیں پڑھے جاتے ہیں لکھے بھی نہیں ہوتے, لیکن وقف جو ہے وہ اسی طرح ہوتا ہے جس طرح لفظ لکھا ہوا ہو. آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ وقف جو ہے نا وہ لکھے ہوئے کی مرضی کے مطابق ہے. جو لکھا ہوا ہے نا اس کے تابع آدمی کو اسی طرح ٹھہر پڑھنا پڑتا ہے وقف میں جس طرح لکھا ہوا. تو چلو یہ آپ کو وقف کی کا لغوی معنی اور اصطلاحی تعریف یہ آپ کو الحمدللہ سمجھ میں آ گئی ہے. اور آج ہم نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ وقف کس طرح کرنا ہے, وقف کس طرح کرنا ہے. اور ابھی ایک اور بات کرنے کے بعد آج کچھ اور باتیں میں آپ سے بھی کرنے لگا ہوں کہ وقف کے طریقے وہ بھی بتانے ہیں آپ کو. اس کے بعد آپ کو بھی یہ بتانا ہے کہ وقف کہاں پر کرنا چاہیے. ٹھیک ہے نا, دو باتیں ہیں نا وقف میں, وقف کس طرح کرنا چاہیے اور وقف کہاں پر کرنا چاہیے. تو یہ آپ نے سیکھ لیا ہے کہ وقف کس طرح کرنا چاہیے. تو آج ابھی ہم آپ کو وقف کی قسمیں پہلے بتائیں گے کہ وقف کس طرح کرنا چاہیے
और उसकी जब करें तो क्या कैफियत होनी चाहिए, यानी वक्फ करते वक्त जो कैफियत बनती है, वक्फ करते वक्त जो कैफियत बनती है, क्योंकि यही तो हम बात आज हमने आपने हमें बताई है, हमने आपको पहले ये बताया था कि वक्फ किस तरह करें, तो जब वक्फ करते हैं तो जो कैफियत बनती हैं, अब उन कैफियत को हम बयान कर रहे हैं। हाजी गजम सर साहब माशाल्लाह पढ़िए जरा आप, कैफियत वक्फ यानी वक्फ किस तरह करें। कैफियत वक्फ यानी वक्फ किस तरह करें, इस कान के साथ नंबर दो रोम के साथ, नंबर तीन इश्माम के साथ, वक्फ बिल इस कान, सुनिए इस कान के साथ, रोम के साथ, इश्माम के साथ। अब पहला जो है ना इस कान के साथ उसकी बात करते हैं, वक्फ बिल इस कान, वक्फ बिल इस कान यानी साकिन के साथ, सुकून के साथ वक्फ करना, सुकून के ऊपर वक्फ करना, जज्म के ऊपर वक्फ करना। वो जज्म अगर नहीं है तो बनानी पड़ेगी, पैदा करनी पड़ेगी, ठीक है ना। सुकून नहीं है तो आदि तौर पर साकिन करना पड़ेगा। वक्फ में ये जरूरी है जब ठहरे तो जबर जेर पेश तीनों हरकतें जो है ना ये खत्म हो जाती हैं वक्फ बिल इस्कान में। दो जेर भी खत्म हो जाती हैं, दो पेश भी खत्म हो जाती हैं वक्फ बिल इस्कान में, समझा गए। क्योंकि हमने जब आखिरी हर्फ को साकिन ही कर देना है तो वो कोई भी हो, जेर हो, दो जेरे हो, पेश हो, दो पेशे हो, एक जबर हो, दो जबरों की बात नहीं, वो इससे हम उनको बाहर निकाल दिया है, दो जबरों को उसकी बात अलग है। बाकी एक जबर, एक जेर, दो जेरे, एक पेश, दो पेशे, जब इसके ऊपर हम वक्फ करें तो हमने जबर जेर पेश दो जेर दो पेश को खत्म कर देना है। दो जबर को जो है ना वो उसकी बात अलग बताएंगे। अब इसकी मिसाल आ गई है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये अर्रहीम था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब ठहरे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जेर खत्म हो गई, अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलआलमीन, ये आलमीना था, जबर भी खत्म हो गई, अर्रहीम الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نستعين। आपको हमने तीनों हरकतों के मुतल्लिक बता दिया कि वक्फ बिल इस्कान में ये आखिर की जो हरकत है वो खत्म हो जाती है। जो राजा साहब ज़ेहन शरीफ में आई है बात, जी जी हाफिज उमर साहब आपको भी आ गया समझ में? जी जी सर, माशाल्लाह आगे है जी। जो वक्फ किस तरह करें, एक तो हमने बताया जी इस तरह करो कि आखिरी हर्फ को मुकम्मल साकिन कर दो। अब दूसरी बात बता रहे हैं कि है इसका नाम है कि इस तरह भी किया जा सकता है, इसका नाम है वक्फ बिर्राउं। इस तरह भी एक तो हमने पहले बता दिया है ना वक्फ बिल इस्कान, जी इस तरह भी हो सकता है वक्फ बिर राउं। ये वक्फ जबर पर नहीं होता, सिर्फ पेश और जेर पर होता है। मसलन नस्तईनु अर्रहमानिर्रहीम, यहां पर ये वक्फ हम इस तरीके से कर सकते हैं जेर और पेश पर। इसमें ये होता है के जेर और पेश वाले हर्फ को मुकम्मल साकिन नहीं किया जाता, बल्कि थोड़ा सा वो हर्फ जो है हिलता है, यानी पेश थोड़ा सा तीसरा हिस्सा जाहिर होगा, जेर का भी तीसरा हिस्सा जाहिर होगा, ताकि करीब वाला जो है वो सुन सके, दूर वाला ना सुन सके। मसलन आप अभी आपको बताता हूँ, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जाइए जी हफ़्ज़ उमर जी।
अल्हम्दुलिल्लाह। जबर पे क्यों नहीं होता, इसलिए कि जबर में मुंह खाम खास मुंह खुलेंगे तो आवाज का तीसरा हिस्सा जो है वो जाहिर होना मुश्किल हो जाता है जबर में, क्योंकि जबर में जब मुंह खुलता है तो जबर जो है वो तीसरा हिस्सा नहीं, फिर वो पूरी निकल आती है, लिहाजा उसके ऊपर नहीं करना। पेश में इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, समझ आ गई जी, इसको कहते हैं वक्फ बिर्रौं। असल में ये हुफाज के लिए वजा किए गए थे, क्योंकि अक्सर हुफाज जो हैं जब ये पढ़ते हैं ना तो पुराने दौर में वो ऐसे करते थे, वक्फ भी करते थे और सांस वक्फ भी करते थे, और उनको ये बात में याद भी नहीं रहता था कि ये वक्फ है या इसके ऊपर हरकत क्या है। मतलब वल्फज्र वलयालिन अश्र वश्शफ्अ वल्वत, उनको कहा जाता भाई मिलाकर पढ़ो हजरा, तो वो फिर मिलाकर भी ऐसे ही पढ़ते थे वल्फज्र वलयालिन अश्र वश्शफ्अ, वो इसलिए इस तरह पढ़ते थे कि उनको पता नहीं होता था कि आखिर में हरकत कौन सी है। तो हाफिज को कच्चा होता है ना, जिसको ये ना यही सवाल करने लगा था। अच्छा, हाफिज को तो पता ही नहीं चलता ना कि जो इस तरह पढ़ा हो, तो उसको तो ये नहीं पता होगा कि इसके ऊपर हरकत क्या है। तो उस हरकत को याद करवाने के लिए ये वक्फ की तीन किस्में वजह की गई। हाँ जी, क्या यही सवाल करना था? जी बिल्कुल। अच्छा जी, अच्छा ये पढ़िए तरफ आप वक्फ बिल इस्कान और फिर वक्फ बिल रौं। वक्फ बिल इस्कान, ये वक्फ जबर जेर पेश तीनों हरकतों पर होता है। मसलन अल आलमीन मौकूफ अले मुकम्मल साकिन कर दिया जाता है। वक्फ बिल रौं, ये वक्फ जबर पर नहीं होता, सिर्फ पेश और जेर पर होता है। मसलन अर्रहीम, यानी अर्रहीम छोटा, बिल्कुल आवाज हल्की हो जाए, अर्रहीम आवाज आए आपको अपने। हाँ बस ये ठीक है, इसमें हरकत का तीसरा हिस्सा जाहिर किया जाता है। अच्छा, क्योंकि ये हरकत तो है ना, चाहे हल्की सी हरकत है, हरकत तो है ना, चाहे तीसरी बिल्कुल खफीफ सी हरकत है, तो फिर ये मीम जो है ये साकिन ना हुई, ये मुतहर्रिक हुई। तो जब ये मीम साकिन नहीं है मुतहर्रिक है, तो फिर ये मद का सबब नहीं बनेगा, क्योंकि मीम साकिन नहीं है। तो जब मद का सबब नहीं बनेगा तो अर्रहीम की या पर मद असली ही होगी, मद फरई नहीं बनेगी। समझ आ गई आपको? जी। इसका मौकूफ अलै साकिन शुमार नहीं किया जाता। नीद, ये वक्फ आर्जी हरकत पर नहीं होता, यानी जो किसी वजह से हरकत दी जाती है ना, बस नस या कई जगह ऐसी हैं कि कुल हुवल्लाहु अहदुनिल्लाहुस्समद, तो वो जो अहदु नून को जेर दी थी ना, तो जब वक्फ करेंगे तो वो जेर खत्म हो जाएगी। तो जब जेर खुद जो है वो खत्म हो जाएगी, तो वहां पर वक्फ बिल रौम जो है वो आरती हरकत पर नहीं होता, और वक्फ बिल इश्माम भी नहीं होता। अच्छा, अब पढ़िए हाजी साहब वक्फ बिल इश्माम। वक्फ बिल राजा साहब जी पढ़िए आप। अच्छा, वक्फ बिल इश्माम, ये वक्फ सिर्फ पेश पर होता है। मसलन अर रहमान नस्तईन, देखो इसका पेश है ना। हाँ, तो अर रहमान कह कर नस्तईन कह कर बाद में अगले बंदे को ये होठ गोल करके बता देना है, भाई मुझे पता है यहाँ पर पेश है, तुम नहीं ये समझना मुझे पता नहीं है, देख लो मैंने होठ गोल कर दिए। क्यों जी, अफजल सब समझ आ गई बात की? यानी होठों से इशारा कर देना है कि भाई यहाँ पर ये ना समझना मैं कच्चा हाफिज हूं, मुझे पता है कि वकूफ अला यहाँ पर क्या है। जी पढ़िए ऐसा। इसके अदा में मौकूफ अला पर रुकने के बाद होठों को गोल करके जम्मा का इशारा देते हैं। अच्छा, ये आगे आ गया जी वक्फ बिल इब्दाल, ये दीगर कुतुब में नहीं है,
है तो ये बिलबदाद, तो हमने ये तजवीदी गाइड में और अपनी इस किताब इन किताबों में हमने ये वक्फ भी चौथी किस्म डाली है, लेकिन बाकी जो कुतुब हैं मसलन फ़ायदे मक्किया और जमाल कुरान तसीर तजवीद, इंशाल्लाह हम फ़ायदे मक्किया तो पढ़ा चुके हैं, तसीर तजवीद और जमाल कुरान भी पढ़ाएंगे, फ़ायदे मुकदमतुल जज़रिया भी हम पढ़ चुके हैं। तो ये वक्फ बिल इब्दाल पढ़िए सर, राजा साहब आप पढ़ लें ये वक्फ सिर्फ। वक्फ बिल इब्दाल, ये वक्फ सिर्फ दो जबर की तनवीन और गोल ता पर होता है, यानी दो जबर को वक्फ में अलिफ और गोल ता को वक्फ में साकिन हा पड़ी जाती है, मसलन खैरन को खैरा। अच्छा खैरा आपने क्यों किया, क्योंकि वक्फ में लफ्ज उसी तरह पढ़ा जाता है जिस तरह लिखा हुआ हो, और यहाँ अलिफ लिखा हुआ है लिहाजा हमें अब यहाँ अलिफ पढ़ना पड़ेगा, समझा गई बात की जी। बिबक्का में भी यही था कि रस्म उस्मानी में ता के ऊपर नुक्ते नहीं है, ठीक है ना, ना बा के ऊपर है, तो हा ही है ना, जब ठहरेंगे तो बिबक्का किरादा तन को किरादा, ठीक है जी, ता गोल हा बन गई, दो जबर की तनवीन अलिफ बन गई, तो लिहाजा ये वक्फ बिल इब्दाल हो गया। हाँ जी ये याद हो जाएगा अब्दुल मन्नान जी, कारी साहब हो जाएगा, आप लेट आए हैं, अब आपको किस तरह समझाएंगे, आपने पहले पढ़ा था कि नहीं ये किसी और किताब मेरे पास पढ़ा था कारी साहब, आपसे ही पढ़ा, ठीक है तो याद करना ये। अच्छा अब आइए जी, वक्फ पहले तो हमने पढ़ा ना कहाँ पर किस तरह करें, तो दूसरी बात ये थी कि वक्फ कहाँ पर करें, ये बात मैंने की थी ना, वक्फ किस तरह करें और वक्फ कहाँ पर करें, वक्फ कहाँ पर करें इसके लिए चार जगह, कितनी जगह हैं, चार, वक्फ ताम, वक्फ काफी, वक्फ हसन, वक्फ कबीर, ये चार है, ये आ गया वक्फ ताम, फिर वक्फ काफी, फिर उसके बाद आएगा वक्फ हसन और वक्फ कबी। अच्छा ये बताया गया है कि आपने अगर इस ऐसे वक्फ किया तो वो ताम होगा, ऐसे किया तो काफी होगा, ऐसे किया तो हसन होगा, ऐसे किया तो कबी होगा। अच्छा अब वक्फ जब करते हैं, जब वक्फ हम करते हैं तो उसके अंदर आपके ऊपर कुछ ऐसी चीजें होती हैं कि कुछ वक्फ आप अपनी मर्जी से करते हैं कि जहां मर्जी ठहर, ठीक है ना, कुछ वक्फ हैं जो मजबूरी में किया जाता है, कुछ वक्फ हैं जो उस्ताद शागिर्द को कहता है वो बताओ यहाँ पर वक्फ किस तरह करेंगे, कुछ वक्फ हैं कि जो जब हम सबा किरात पढ़ते हैं तो एक किरात के बाद दूसरी किरात पढ़ने के लिए आगे पढ़ने के लिए इंतजार किया जाता है, पीछे से दूसरी किरात भी पढ़ जाए, तो ये चार चीजें हैं कि वक्फ जो है वो इख्तियारी भी है, मजबूरी भी है, इम्तिहानी भी है और इंतजारी भी है। तो इंशाल्लाह अजीज कल हम पढ़ेंगे कि वक्फ कहाँ पर करें, और वो है जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है, ये देखिए वो चार जगह हैं कि अगर हम अपनी मर्जी से उसके तमाम जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए, मानी और अल्फाज के जो जरूरियात हैं मद्देनजर रखते हुए हम वक्फ करेंगे तो उसको कहेंगे वक्फे तमाम। भाई बिल्कुल आपने सही किया है, तमाम जय्यद, ठीक है ना। दूसरा है कि वो 60% तक सही है या 70% तक, जिन्होंने 100% 100% जो सही होगा होगा वक्फ़े ताम, और जो 60-70 तक होगा 70-80 तक वो होगा वक्फ़े काफी, और जो 50% सही होगा वो होगा वक्फ़े हसन, और जो 50 से नीचे आएगा वो होगा वक्फ़े कबी, बुरा वक्त वो नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए अलामात भी बनाई गई हैं कि अगर मीम पर वक्फ करोगे तो ऐसा है,
जीम पर वक्फ करोगे तो वो भी जय्यद है, जे पर वो भी ठीक है, वो काफी है। यानी मीम और जीम पर और का पर जो वक्फ है वो ताम में आ जाएगा, जे के ऊपर जा के ऊपर जो वक्फ आ जाएगा वो काफी में आ जाएगा। और इसी तरह कुछ और अलामतें भी आपको नजर आएंगी तो वो हसन में आ जाएगा, और जहां पर लिखा होगा ला वो कभी में आ जाएगा। तो ये आगे चल के आपको इंशाल्लाह हम बताएंगे। तो आइए अब हम हदर और मश की तरफ चलते हैं। कल हमने पढ़ा था 15 आयात, तो आइए आज आगे चलते हैं। अब्दुल मन्नान पढ़िए सना से मुहु अदल खुरतुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنسمه على الخرطوم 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 ليمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرفكم إن كنتم أن اغدوا على حرفكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد आपकी ये कमजोरी है, रापुर नहीं करते जब इसके ऊपर सुकून हो। हर दिन हर हर नहीं वगदौ अला हर दिन غدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون راجا صاحب آپ پڑھیے آگے راجا صاحب جی قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل نحن محرومون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين
رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ ظَالِمِينَ فَأَقْبَلَ بَعْدُهُمْ عَلَى بَعْدٍ يَتَلَاوَمُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا طَاغِينَ یہ سنیے غنے إِنَّا كُنَّا طَاغِينَ انا كنا طاغين عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها انا الى ربنا راغبون ماشاءاللہ راجہ صاحب آ جاتے ہیں چلو عذاب کو آپ رہنے دیں راجہ صاحب آپ عذاب کو رہنے دیں اب ماشاءاللہ اچھا پڑھا ہے آپ نے عذاب کو نہ چھیڑے حاجی صاحب آپ آئے گئے عسى ربنا جی کہاں سے یا جہاں سے پیچ شروع ہے کذالک عسى ربنا ٹھیک ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عسى ربنا ان یبدلنا خیرا منها انا الی ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون یہ حافظ عمر آپ پڑھیے سورت کے شروع یہ رکوع کے شروع سے ان للمتقین حافظ عمر صاحب جی پڑھیے نا ان للمتقین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أجرهم بذلك زعيم أم لهم شركاء رافر ہے أم لهم شركاء رارارا أم لهم شركاء أم لهم شركاء فَلْيَأْتُوا بِشُرَكَائِهِمْ إِن كَانُوا صَادِقِينَ يَوْمَ يُكْشَفُ عَن سَاقٍ وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. اريد ابي عبد المنان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ها بدو شروع کرو سناسی موسوز ان للمتقين عند ربي جی اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان للمتقين عند ربهم جنات نعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أَمْ لَكُمْ كِتَابٌ فِيهِ تَدْرُسُونَ إِنَّ لَكُمْ فِيهِ لَمَا تَخَيَّرُونَ أَمْ لَكُمْ أَيْمَانٌ عَلَيْنَا بَالِغَةٌ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ إِنَّ لَكُمْ لَمَا تَحْكُمُونَ سَلْهُمْ أَيُّهُمْ بذلك زعيم أم لهم شركاء سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. حافظ مرابي يهي پڑے إن للمتقين جي أعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين عند ربهم جنات آواز کو اٹھائیں زور سے بولیں أَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ أم لكم كتاب فيه
تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون صدق الله العظيم صدق الله العظيم माशा अल्हम्दुलिल्लाह आज का सबक हमारा इख्तिताम तक पहुंचा। इंशाल्लाह अब दोबारा आपकी खिदमत में नए सबक के साथ हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सब पर हम सब का हामी नासिर हो, हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।